दोस्तों, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। और आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे हेल्थ से रिलेटेड एक टूल की या फिर एक जो कि हमें कोरोना के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ी थी। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो, ये है डॉक्टर केयर का वेपराइज़र 3 in 1। ये जो वेपराइज़र है कोरोना के टाइम पे आपको सबको पता है कितना यूज़फुल था और कितना शॉर्टेज हुई थी इसकी। तो ये एक ऐसी चीज़ है जो एटलीस्ट हर घर में होना चाहिए। इसके कुछ खास यूजेज के टिप्स और प्रोज और कॉन्स मैं बता देता हूँ। सबसे पहले तो इसमें क्या है कि आप जो है पानी डालें टैप वाटर का, आरओ का पानी नहीं डालें। ठीक है, तो बहुत से लोग क्या करते हैं, आरओ का पानी डाल देते हैं, आरओ का पानी नहीं डालें। आरओ का पानी क्या करता है, पूरे मिनरल्स वगैरह जो भी होते हैं वो सब भी हटा लेता है। और नॉर्मल जो स्टीम होती है, जैसे अगर हम स्टीम की बात करें तो स्टीम आरओ की नहीं होती। डू नॉट पोर वाटर स्टीमर इन कनेक्टेड मेन्स। अगर ये कनेक्टेड है मेन से तो इसमें आप पानी नहीं डालें और इसको पूरा ज़्यादा नहीं भरें। और वाटर को आप हर बार चेंज करें। इसमें नमकीन पानी भी नहीं डालें और ना ही इसमें सॉल्ट डालें। बच्चों से इसे दूर रखें और जब भी ये इसका इस्तेमाल ना हो इसको बंद करके रखें। हेल्थ में ये कोल्ड एंड कफ के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। इससे जो भी आपको टेम्परेचर या फिर वेदर से रिलेटेड दिक्कत है उसमें मदद करता है। इसके 4 एक्शन होते हैं। एक तो ये क्या करता है, रिलीव करता है ब्लॉक नोज और हेडेक्स को। कोल्ड एंड कफ के लिए बेनिफिशियल है। ये आपके जो स्ट्रेन्ड मसल्स हैं, स्टिफ जॉइंट्स हैं, उसमें भी उसको भी स्मूथ करता है, उसको भी सूद करता है। ये आपके फेशियल स्किन में जो भी आपके पोर्स हैं उसको क्लीन करता है, उसको ग्लो करने में मदद करता है। अब करते हैं इसकी दोस्तों अनबॉक्सिंग। तो ये जो है कलर है ग्रीन। इस वाले की जो प्लास्टिक है काफ़ी चीप प्लास्टिक लग रही है, बट ऐसे में बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं तो आप वो कर सकते हैं। ये स्टीमर है, इसके जो तार लगे हुए हैं ये यहाँ से स्टीमर है, यहाँ से पानी डालने का गर्म होता है और यहाँ से स्टीम आती है। ये इसके अटैचमेंट है। एक ये अटैचमेंट है जो डायरेक्ट नोज़ के लिए आता है। अलग अलग ब्रांड का अलग अलग है। मैं सजेस्ट करूँगा कि जो ब्रांड है, ये वाला ब्रांड तो नहीं लें तो अच्छा है, काफ़ी चीप है, क्वालिटी बेकार है इसकी, ना ही लें, इसे अवॉइड करें तो ही ठीक है। ये वेस्ट ऑफ मनी ही है अगर देखा जाए एक तरह से। काफ़ी क्वालिटी इसकी इतनी ज़्यादा सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगी मुझे, बट इसमें आपके बहुत अलग अलग आते हैं, कुछ ब्रांड्स के आते हैं, वो आप ज़रूर ले सकते हैं। ये एक अटैचमेंट लगा के ये हो जाएगा, फिर दूसरा एक अटैचमेंट लगा के ये हो जाएगा, फिर ये तीसरा अटैचमेंट ये हो जाएगा। तो डिपेंड करता है आप कौन सा ले रहे हैं। डॉक्टर मॉर्फिन का आता है, वो ज़्यादा अच्छा है, उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसकी जो प्लास्टिक है थोड़ी हल्की है ये इनकी, बाकी ये मग की प्लास्टिक तो अच्छी है। तो ऐसे में अगर आप मंगा रहे हैं तो आपके साथ थोड़ा सा कॉशियस रहें, क्योंकि क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। तो ये जो वीडियो है दोस्तों, आप इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा कि आप कौन से स्टीमर ऑर्डर कर सकते हैं जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। ये अनफॉर्चुनेट है कि इसकी प्राइस कम थी, इसलिए तो प्राइस के ऊपर ना जाएं। प्राइस की वजह से आपको थोड़ा प्रोडक्ट अच्छा नहीं मिला, इसकी कोई गारंटी नहीं है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद दोस्तों। डेली सिरप में इतना ही।